नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर एस.के. व्यास आयुर्वेदिक क्लिनिक बांदा से। आज मैं एक ऐसी औषधि का प्रयोग बता रहा हूँ जो कि खांसी श्वास व बुखार में लाभदायक है तथा हृदय में भी कुछ रोगों में कारगर है। खांसी और श्वास में इसकी एक गोली सुबह शाम, ये लक्ष्मी विलास रत्नार्दी है, टेबलेट फॉर्म में आता है, लेकिन एक गोली सुबह शाम अदरक के रस व मिश्री से या अदरक के रस और शहद से इसका प्रयोग करते हैं। बच्चों में 5 वर्ष के बच्चों में 5 से 8 वर्ष तक के बच्चों को 1/4 से आधी गोली सुबह शाम देते हैं। बुखार में यदि पुराना बुखार है तो इसको पीपल चूर्ण और शहद के साथ प्रयोग करें। हृदय के रोग में ये ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाता है, जिससे मरीज को बहुत लाभ होता है, लेकिन नाड़ी की गति को सामान्य रखता है। धन्यवाद, नमस्कार।